तो दोस्तों ये देख रहे हैं यहाँ पे एक हैंड पंप जो डेड हो चुका है। तो इसका जो हैंड पंप हम खोल रहे हैं, यहाँ पे मोटर और हैंड पंप दोनों में पानी नहीं आ रहा है। स्टार्ट करने के बाद कई पंप चलाते हैं तो पानी नहीं आता है, फिर छोड़ देता है, यानी स्प्रिंग बना रहा है। तो इसे हम खोल रहे हैं और इसका देखते हैं लीकेज कहाँ है। फिर इसे खोल करके और फिर यहाँ पे GI पे हैंड पंप यानी GI पाइप नया फिटिंग करेंगे। तो आइए यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे पाइप क्रैक है, तो देख रहे हैं ये पाइप यहाँ से टूटा हुआ है, यानी प्लास्टिक और GI में कनेक्शन करके जैसे ये मिट्टी डाले ऊपर से उसी तरीक़ा से ये दब गया, तो पाइप फट चुका है। तो जायज़ है यहाँ पे हैंड पंप और मोटर दोनों नहीं काम करेगा। तो ये देख लीजिए यहाँ पे जो क्रैक है तो उसे हम हटा करके और फिर सफाई कर लेते हैं और फिर इसे फूंक करके देखते हैं कि पानी आ रहा है या नहीं आ रहा है। और यहाँ पे हम देख लीजिए सारा हैंड पंप का मोटर और A to Z जो भी सिस्टम होता है इसका हम खोल करके रख दिए हैं। तो इसे खोल करके अलग अलग पार्ट में रख दिए और फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे टेफ्लॉन से ये देख रहे हैं टेफ्लॉन लगा के फिटिंग किया था। जितना भी टेफ्लॉन और एमसिल से पाइप के टाइट करते हैं वो हल्का भी ढीला होता है तो क्रैक हो जाता है, यानी लीकेज हो जाता है। तो हम जितने भी प्लम्बर दोस्त हैं उनसे अनुरोध करते हैं कि टेफ्लॉन और एमसिल लगा करके पाइप टाइट ना किया करें और प्लम्बर और धागा से टाइट करें ताकि लीकेज की समस्या कभी भी ना हो। मोटर और ये पाइप जो है 3 फुट नेपुल है, ये 1 इंची में। और यहाँ पे हमने सारा सिस्टम खोल के रख दिया है। और ये देख रहे हैं पाइप, ये पाइप काट के हटाना है। यहाँ पे 4 नंबर का जो है चेक वाल्व, यानी 1 इंची में 4 नंबर का चेक वाल्व लगा हुआ था, ये भी खोले हैं हम। तो यहाँ पे टोटल टेफ्लॉन से ही है। और ये मोटर का देख रहे हैं टोटल सिस्टम हमने यहाँ पे खोल कर रखा हुआ है। तो आइए फिर से दिखा देते हैं। यहाँ पे देख लीजिए 6 इंची नेपुल है और यहाँ पे 6 इंची 1 इंची में नेपुल है। और ये देख रहे हैं 3 फीट का नेपुल है 1 इंची में। और यहाँ पे हैंड पंप में जो 4 इंची का नेपुल लगा हुआ है 1.5 इंची में। और यहाँ पे मोटर है। तो चलिए ले चलते हैं जहाँ पे हमारा पाइप क्रैक हुआ है और इसे फूंक करके देखते हैं। तो ज़रा उधर से फूंकिए, ये देख लीजिए पानी कितना तेज़ आ रहा है। यहाँ पे एक बार और फूंकिए, तो ये देख लीजिए पानी बहुत ही आ रहा है, यानी ये पाइप हमें काट के हटाना पड़ेगा। ठीक है, और काट के हटा करके फिर यहाँ पे देख रहे हैं हमने काट दिया है और कटिंग करके यहाँ पे GI पाइप फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे जहाँ पे हम हैंड पंप सेटिंग करेंगे यहाँ से भी ये पाइप काट के हटा दिए हैं। और ये सामान ये देख रहे हैं 1.5 इंची में 6 इंची नेपुल है और ये 1.5 इंची का टी है इक्वलिटी। और ये एंड कैप है 1.5 इंची और ये 4 इंची नेपुल है 1.5 इंची में। और ये 6 इंची और यहाँ पे ये देख लीजिए 1 फीट नेपुल है 1.5 इंची में। ठीक है, ये भी 1 फीट नेपुल है 1.5 इंची में। और यहाँ पे ये देख लीजिए ये 4 फीट नेपुल है 1.5 इंची में। और यहाँ पे 2 नेपुल है जो 5-5 फीट का 2 नेपुल है। तो यहाँ पे टोटल 15 फीट हम जॉइंट करेंगे। ठीक है, और फिर आइए दिखा देते हैं। ये देख लीजिए एक क्लैंपू है GI क्लैंप 1.5 इंची में। और यहाँ पे ये 1 इंची में 6 इंची नेपुल है। ठीक है, 1 इंची में 1 फीट नेपुल है। तो यहाँ पे एक ये देख रहे हैं एल्बो है। तो यहाँ पे 2-3 हम GI नेपुल लगाए हैं 1 इंची में। और ये सॉकेट है, ये 4 सॉकेट है। ये टेप है बिजली टेप और ये प्लम्बर है 200 ग्राम प्लम्बर है। और ये देख रहे हैं ये यहाँ पे 5 धागा है। तो दोस्तों आइए हम ले चलते हैं फिटिंग के लिए। तो हमने दोस्तों वीडियो फिटिंग करके बनाया है क्योंकि यहाँ पे अंधेरा है और उतना वीडियो क्लियर नहीं आएगा, तो लाइट का व्यवस्था भी नहीं है। तो ये देख लीजिए अब हमने यहाँ पे फिटिंग किया है। यहाँ पे 1.5 इंची का 1.5 फीट नेपुल लगा करके एल्बो लगा करके और 4 सॉकेट लगा के, जिसमें 1 सॉकेट यहाँ पे और 2 सॉकेट यहाँ पे, 1 सॉकेट बच गया है। तो हमने यहाँ पे 3 सॉकेट लगाया है और सॉकेट लगा के हमने पाइप फिटिंग कर दिया है। 15 फीट लंबा पाइप हो गया। तो आइए फिर हम हैंड पंप के पास ले चलते हैं। तो ये देख लीजिए हमारा हैंड पंप टोटल फिटिंग हो चुका है और हमने पानी भी पकड़ा लिया है, पानी पकड़ लिया है। इसमें थोड़ा सा एक प्रॉब्लम आता है, थोड़ा हैंड पंप चलाइए, इसका मोटर का जो गैस्केट है यानी ऑयल सील है वो कटा हुआ है। तो फिर भी हम आपको चला के दिखा देंगे। देख लीजिए हमारा हैंड पंप प्रॉपर चल रहा है और हैंड वहाँ पे मोटर से भी पानी चल रहा है। तो मोटर चलाइए, ये देख लीजिए मोटर हमने चालू कर दिया। और यहाँ पे देख लीजिए प्रेशर थोड़ा अच्छा ही है प्रेशर। और इसमें ये गैस्केट डालेंगे यानी ऑयल सील डालेंगे तो बहुत ही अच्छा प्रेशर आएगा, यानी इसका पानी का प्रेशर कम है। तो इसे प्लास्टर करके और फिर 24 घंटे के बाद इसे चलाएंगे, यानी जो ही मोटर रिपेयरिंग किया है यहाँ मोटर रिपेयरिंग करके देख रहे हैं हैंड पंप चला रहे हैं, रिपेयरिंग करके फिर लगाएंगे, पानी एकदम प्रेशर आएगा। जैसे हम हैंड पंप चला के छोड़ रहे हैं तो बहुत ही अच्छा प्रेशर होता है। देख लीजिए दोबारा हम चालू करके और देख लीजिए बहुत ही अच्छा प्रेशर है, थोड़ा दबा रहे हैं
और जैसे छोड़ेंगे थोड़ा थोड़ा डाउन हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा